किस्सा भी भेजना पैसे ਤੁਸੀਂ क्या सही जाएंगे मैं कहता हूँ पूरी को आगे हो रहा है तो लाख रुपये नहीं करता वाह जी वाह खड़ी कर रख दे उसका हेलो कितना गई अब अपना सामान जड़ो है बिच काट के हाँ इंजन कर नहीं समझ जो ऊपर फेब लगे सब सीढ़ी पर बड़ा उसका क्लिप भी लगे ना वो क्लिप से हाँ जी मशीन बचाओ ये बात
नहीं हम जाके रूम पे नहीं। को पैसे फड़े जा चाल है अरे वो बजा रहे जा चाल 60 रुपए दो देखो ਉਹ ਇੰਨਾ ਕਿ ਫਿਰ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਨਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਯਾਰ ਤੇ ਬਣ ਗਿਆ ਹੁਣ ਹਾਂ नहीं चला कैरी डब्बा उस दिन खड़ा चला करे वो जो चलावे ना उन्हें दिन होना सारा है सारा उन मशीनरी रखी तो मशीनरी तो खर्च के करना ना ये पर आ जा बनाना कर गन्ना पीती हूं ना खलोता तो करना फिर छाड़ दे मैं भी कमरा लै खलोवा ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਨਾਲ इंशाल्लाह कोई गल नहीं असि किहड़े जिंदगी रही तो फिर ते बदला लेना होवे सही वो तो जिंदगी दे विच किदों भी लै सकदा बंदा जे बालां कोल ले लांदे जे वीडियो बनाओ जी कोई चीज नहीं हिलेगी चलो हिली ना टूटी ते देख लेना एक मुँह लगा कटो बोर्ड पाइया ना ला ला लग गई छाड़ दे दो अलग एक और ले आओ रोटी ले रोटी ले देर खुश करता सामने बोल लग के चलो बस पर आ जाओ आप थोड़े मेरे ना स्लिप हो जाए
और खींचो इधर खींचो ही बंदा बात है बैल ही नहीं है हाँ जी फिर वो बैठ सकते हैं हमारी पट्टी है ये हमारी पित्तल जैसी पट्टी होगी खराब होती है पूरा देख के ना अपनी अपनी जगह पूरा साफ कितना है वो पीना ले आ जाएंगे
सही है नहीं नहीं आई खड़ी जी हाँ? वही है हाँ? वही है पक्की गल मैं तो स्नान करना पड़ा करना मेरा उसका मैं कभी निकल नहीं आती पूजन में आना कोई मसला नहीं है कुछ प्याज आप लाए बचे बाकी मोड़ और साथ ही मैं इंजन में लगा दिया फिर ये वो आगे मार्केट जाना था ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓ ਪਾਣੀ का साथ मोड़ के होते जाओगे तो थोड़े सामने जिन्ना का राड हरा लाते बस यार चल मत कर चले सीधा एक बार मैंने तेरा फंसा फिर मैं गलत कर सकता हूं हां जान बिस्मिल्लाह अच्छा सब यार ਅੱਗੇ ਤੇ 6 ਫੁੱਟ ਤੋਂ ਵੀ ਫਸ ਜਾਂਦੀ ਆਈ ਕੈਂਚੀਆਂ ਜੋ ਲੰਘਣ ਡਈ ਸੋਏ ਧਮਕੀ ਚ ਦੇ ਛੋੜੀ ਕੌਣ ਦੱਸਿਆ ਆਰਟਿਸਟ ਦਾ ਆਉ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਰਹਾੜਾ ਥੋੜਾ ਪੇ ਰੱਖੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਪਈ ਦੋ ਵਾਲਾ चाल चाल अंदर पूरे में पूरा बैकग्राउंड
फाइल चेक करो। हाँ वो बोले करो चाहिए आगे कौन ने रखा कर मेरे पास नहीं खुल रहा है। हाँ बंदा पान कितने पई है? जल्दी करना थोड़ा है बाप। चेक कर सीधा। हाँ हाँ चली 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 चक्की ये तो आगे में करना। बोलेगा कि ये पाकिस्तान कल डालेगा इंशाल्लाह। कल कौन सा डालेगा? जानू जी चुप लो ना। बड़ी मेहरबानी शुक्रिया। चलो अब मैं चकना थे तो बोल रहा। माचिस मेरे पास तो नहीं है। माचिस किसी का है? फॉडिशन होते जो इंजन के, वो चारों फॉडिशन खत्म है बिल्कुल। ना रेडिएटर के फॉडिशन है ना इसके इंजन के फॉडिशन। चलो
चुप रखिए चुप रखिए जाओ जाओ सामने खड़े होना आ जाओ बच्चे पकड़ोगे बस टिकट आ गई आगे जा काटो आजा जान लग जाए सुबह रात ही बिजली देव ने साढ़े मशीन ਉਹਨੇ ਪਰਾਂ ਲਾਈ ਹੈ ਨਾਲ ਮਦੀਨਾ ਟਾਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੇਰੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹ ਮੈਂ ਕਰਕੇ ਨਾਲੇ ਨੇੜੇ ਨਾ ਤੇ ਕਰਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਚਲਾ ਜਾਣਾ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਬਣਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਆਣਾ जमा करावा जाके मोरी नहीं लगनी चक्कर वाली बाबा छोड़ दे
ਚਾਬੀ ਲਾਈ ਉੱਪਰ ਥੋੜੇ ਸਾਈਡ तेरे कन्ना ते ब्रांड वाली है ना तेरे कन्ना ते काबले नाल वाशर रखी मुकाम असं नाही माग बटन दसता तो आपला वेरी साज ला जाइए ज़्यादा कास्ट में और सिलेंडर छोटा बड़ा उधर से ले लो वापसी देना है वीडियो जाने में को निकाल चलो बाकी बाकी कोई काम नहीं होगा मैंने बैटरी डाल असल निज़ाम वाले बोल हो गया वो लंबे सफर में मुसाफिर
tu ex scrittore che si può fare फोटो बताओ फोटो बता ला चले मैं इंशाल्लाह बताऊंगा। अल्लाह चल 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 मुकाला तू ही कुछ कर ला यहाँ पर एक बच्चे मार रहे हैं ऐसे लगा ऐसे कितने लगा खाने में क्या रही है कितने आना कितने आना Di karara sa pangahaw, bago pa ulit बैटरी नहीं करंट खत्म हो फिर मैंने तेल फीटर का पता लग लगे ये लगता है ठीक है नहीं है तो काम में करना है ठीक है फिर मोड़ के मैंने फोन किया ना